चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ यहाँ। जा अंदर घुस लो। हाँ लेट जाओ लेट जाओ लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनके पीछे का पड़ा हो। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार, हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो आपको बैठो। एकदम से तुम यार का पौरान में एकदम से अस्पताल में नहीं, खुदा की खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब कर दिया। आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब